अस्सलामुअलैकुम भाईजान, आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठाएं। अस्सलामुअलैकुम भाईजान, आपका फोन बज रहा है, प्लीज फोन उठाएं। हेलो दोस्तों, मुझे भाई नाम का रिंगटोन बनाने का कमेंट आया था, तो मैं आ चुके हैं भाई नाम के रिंगटोन के साथ, जो आपको मिलेगा वीडियो के आगे। अगर आपको भी अपने नाम के रिंगटोन चाहिए और उसमें आपकी कोई भी फेवरेट टोन चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि नेक्स्ट वीडियो आपके कमेंट से रिलेटेड हो। और अगर आपको रिंगटोन डाउनलोड करनी है तो रिंगटोन डाउनलोड करने के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहां से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं और अपने नाम के रिंगटोन अपने फ़ोन पर सेट कर सकते हैं। और अगर आपको फिर भी रिंगटोन डाउनलोड या सेट करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, तभी आपके लिए एक स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगी। तब तक के लिए अपने नाम के रिंगटोन एंजॉय कीजिए, फिर मिलेंगे नए रिंगटोन के साथ।